अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल M3 बवाल। और आज हम अल हुस्ना गोट फार्म पर जा रहे हैं जो मड आइलैंड पर है। हम लोग मारवे रोड पर है अभी फ़िलहाल, और आप लोग देख ही रहे हो सीन पूरा माशाल्लाह, चारों तरफ हरियाली है और रोड काफ़ी अच्छा लगा मुझे। मैं सोचा यहाँ से ही वीडियो बनाते हुए हम लोग अल हुस्ना गोट फार्म तक पहुँचे। तो आगे देखते रहिए, मतलब नज़ारा काफ़ी अच्छा था, लोकेशन मुझे बहुत अच्छा लगा ये, इसलिए सोचा मैंने थोड़ा वीडियो बना लूँ। तो आप लोग भी एंजॉय करो वीडियो को देखकर, और जहाँ तक हो सके एक बार आप लोग भी अल हुस्ना गोट फार्म पर विज़िट करो, क्योंकि लोकेशन बहुत अच्छा है, क्लाइमेट बहुत अच्छा था वहाँ पर। पूरे रास्ते पे देखो ना, झाड़ ही झाड़ नज़र आ रहा है, काफ़ी अच्छा सीन था। ये अक्सा होटल और अभी द रिसोर्ट, जिसको हम लोग अक्सा बीच कहते हैं। तो गाइस बहुत अच्छा व्यू था वहाँ पर। आप लोग भी एंजॉय करते रहो। और अभी ये जो देख रहे हो आप राइट में, यहाँ से दाना पानी आता है, जिसे दाना पानी बीच के नाम से फेमस है। ये लाइन में सारे के सारे सिर्फ बीच वगैरह ही है, जैसे मारवे बीच, अक्सा बीच, दाना पानी बीच, और लास्ट में है मड जेटी, जिधर पर अल हुस्ना गोट फार्म है। समंदर के काफ़ी किनारे पे ही है, ज़्यादा दूर नहीं है समंदर वहाँ से।
और बस हम लोग सलीम भाई के फार्म पर पहुंचने ही वाले हैं। ये बाहर उनके फार्म के पहले बंगलो है जहाँ पर शूटिंग वगैरह होती है। काफ़ी अच्छा नज़ारा है, देखने लायक था, इसीलिए मैंने इसका वीडियो बनाया। और बस हम लोग पहुंचने ही वाले हैं उनके फार्म पर, यहाँ से थोड़े ही दूर पे है। ये तालाब जस्ट उनके फार्म के सामने ही है। तो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच गए। ये उनके फार्म का गेट है, स्टार्टिंग गेट। देख सकते हो आप व्यू, कितना नज़ारा प्यारा है यहाँ। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल M3 बवाल। और आज हम आए हैं मड आइसलैंड पर अल हुस्ना गुड फार्म पर, जिनके ओनर का नाम है सलीमुल्लाह भाई। तो आज हम उनका फार्म कवर करने आए हैं। सलीम भाई, ये जो रेड कलर का आप डाल रहे हो क्या है? भाई इसको घोड़ा जीरा भी बोलते हैं, लाल जीरा भी बोलते हैं। माशाल्लाह इसमें बकरे में चिकास और वज़न अच्छा गेन करता है बकरा। इसके लिए हम लोग ये यूज़ कर रहे हैं अनाज में, और माशाल्लाह अच्छा रिज़ल्ट भी है। दो तीन महीने से नहीं, कम से कम जब से मेरा फार्म यहाँ शुरू किया हो तब से मैं माशाल्लाह यूज़ कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रिज़ल्ट है। थोड़ा महंगा पड़ता है और माशाल्लाह बकरे अनाज भी अच्छा खाते हैं इससे, और माशाल्लाह रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है इसमें। तो सलीम भाई, जितने भी बकरे हैं आपके पास सब पलाई पे ही है क्या? माशाल्लाह ये बकरे सब पलाई के। इसमें ये 2 पंजाबी अपने वो फोर सेल है। अच्छा, इंशाल्लाह इसकी वीडियो आप अपलोड कर देना। तो गाइस आप लोग देख रहे हैं सलीम भाई जो है फीडिंग में चना, गेहूँ और जीरा आलू बोलते हैं कि घोड़ा जीरा, क्या बोले थे? लाल जीरा। माशाल्लाह इसका रिज़ल्ट अच्छा है। आप बकरे साइज़ देख के आपको समझ में आ रहा रहेगा। ये सब सेल्फ फीडिंग पर है, कोई भी फोर्स फीडिंग पर नहीं है। सलीम भाई, आपके जो एक केज में जितने भी बकरे खा रहे हैं, ये सब खस्सी है या अंडू है? भाई इसके अंदर 1 और 2 खस्सी है, बाकी सब अंडू है। 3 खस्सी है इसके अंदर, वो भी वाइट वाला भी खस्सी है जो सोजत का खड़ा है वो, बाकी ये सब अंडू है। तो सलीम भाई, ये लड़ते नहीं है आपस में? नहीं, लड़ते नहीं है। जैसे कि अभी इसके अंदर कोई 1-2 बकरे छोड़ दूंगा मैंने, तो जो अंडू बकरे वो परेशान करेंगे थोड़ी देर के लिए, बाकी 1-2 घंटे के बाद वो लोग शांत हो जाएंगे। और उस वक्त मुझे यहाँ पर रहना पड़ता है, मतलब जैसे मुझे यहाँ खड़ा ही रहना है या तो मुझे अंदर जाके खड़े रहना है, क्योंकि बकरे लड़े ना आपस में, फिर वो खुद ही सेटल हो जाते हैं उसमें। अब तो ये लड़ेंगे नहीं, कुछ नहीं करेंगे। आप देख सकते हो नॉर्मल है ये। हाँ, ये वो अंडू है, वो अंडू है, वही देख रहा हूँ मैं भी कि वो खस्सी है। कोई भी बकरा इसमें लड़ ही नहीं रहा है। एक साथ ये लोग रहेंगे। अगर इसमें कोई नया बकरा आता है तो फिर ये लड़ेंगे, गर्म हो जाएंगे, फिर उसके बाद ये लोग शांत हो जाएंगे। पर ये स्टॉल फीडिंग है, तो एक दूसरे की टक्कर में लोग ज़्यादा अनाज उठाते हैं, ज़्यादा अनाज, हरी पत्ती या जो भी मैं चुन्नी डालता हूँ रात में। माशाल्लाह लोग अच्छा खाते हैं इसमें, क्योंकि कंपटीशन चलता है। वो बकरा खा रहा है, उसको देख के ये बकरा भी खाता है, उसके अंदर जानवर जल्दी तैयार होता है। क्योंकि मैं केज में भी बकरे रखता हूँ और इसमें भी, तो ज़्यादा करके मुझे ये केज का ज़्यादा रिज़ल्ट मिलता है, क्योंकि इसमें सब बकरे इकट्ठे रहते हैं और माशाल्लाह एक दूसरे का देख के ज़्यादा खुराकी लेते हैं।
वो हिसाब से मैंने अभी 65 से 70 केजी पे पंजाब से खुद परचेज़ करके लाया था मैंने अंडू बकरा। वो कम से कम 65 केजी था, पर मैंने जब उसको सेल किया तो 90 से 95 केजी था। और माशाल्लाह। उसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था मेरे पास आकर, करीबन 3 महीने में उसने इतना गेन किया था वज़न। और तो सलीम भाई, हम लोग इससे पहले आपके फार्म पर आए थे, तो ये केज में काफ़ी बकरे थे, तो आपने वो सब सेल कर दिए मतलब? अल्हम्दुलिल्लाह वो बकरे 5 चले गए अभी, मेरे ख्याल से 2 से 3 दिन हो चुके हैं। तो आप ज़्यादा कौन से बकरों में डील करते हो? ज़्यादा करके भाई पंजाबी में मैं काम करता हूँ। पंजाबी में काम करते हो? जी भाई। क्यों ऐसा सलीम भाई, आपको और कोई ब्रीड पसंद नहीं आती है? रेट तो पसंद आती है भाई, रेट नहीं पसंद आ रही है, क्योंकि मैं अगर किसी को बकरा दे रहा हूँ तो उसको भी कुर्बानी करनी है, और वो भी परचेस करते टाइम मतलब सोचेगा अपने बजट के हिसाब से बकरा खरीदता है। तो अभी बड़ा बकरा प्राइस में अगर कोई आ रहा है तो पंजाबी आ रहा है, क्योंकि कोटा की रेट तो आसमान पे चल रही है, फिर हंसा की तो रेट की बात ही मत करो आप। तो सलीम भाई, अगर किसी को पालना हो तो आपके हिसाब से कौन सी ब्रीड सही रहती है? भाई देखो, अपना अपना शौक़ है। मेरे पास तो अल्हम्दुलिल्लाह सब नस्ल के बकरे मिलेंगे, देखो अंगूरा से लेके सानेन, हंसा, कोटा, पंजाबी, सोजत सब मिलेंगे इसमें। फिर भी एक जैसा एक पर्सनल पालने के लिए, जैसे हमारे को बजट में भी आ जाए बकरा और अच्छा हाइट लेंथ का भी हो। तो बार मैं प्रीफर करूँगा पंजाबी बकरे, क्योंकि पंजाबी बकरा माशाल्लाह बहुत, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, क्योंकि मैं अभी ला चुका हूँ बकरे और अल्हम्दुलिल्लाह बेच भी चुका हूँ। कम से कम 5 बकरे मैंने पंजाबी बेचा हूँ, और अभी भी 2 अल्हम्दुलिल्लाह अपने पास, और इंशाल्लाह और आएंगे भी बकरे। मतलब बजट में भी आ जाते हैं और उनका रिज़ल्ट भी अच्छा है। रिज़ल्ट भी अच्छा है, बड़ी फ्रेम के भी बकरे होते हैं, और माशाल्लाह गेन भी अच्छा करते हैं, ज़्यादा एग्रेशन नहीं रहता है। जैसे कि मान लो आप देखोगे यहाँ पर, जैसे कि मैंने अंडू और खस्सी साथ में रखा हूँ, तो आपस में नहीं लड़ते ज़्यादातर, ये खाने में अपना बिज़ी रहते हैं, तो माशाल्लाह वो चीज़ जल्दी बनती है। जितना बिल्कुल। बकरा एग्रेशन दिखाएगा उतना कम तैयार होगा, क्योंकि वो खून तो वैसे ही जलाता है और खाएगा नहीं, बकरे लोग को देख के चिल्लाएगा। अगर सलीम भाई आपके पास कोई एकदम ज़्यादा गर्म बकरा आ जाता है जी भाई। अंडू, तो आप उसको यही केज में डालते हो? नहीं, अंदर केज बनी है, 11 केज है। अगर ज़्यादा एग्रेशन बकरा दिखाता है तो उसको केज में रख देता हूँ। अच्छा, पर्सनल केज भी है अलग अलग बकरों के? केज भी है, आपको दिखाता हूँ केज भी। अभी तो 1-2 केज खाली होगी, बाकी तो सब फुल है केज। अभी वो बकरे जैसे सेटल हो जाएंगे मेरे अच्छा, फार्म पर, हाँ। जैसे कोई बकरा बाहर से आता तो ज़्यादा गर्म हो जाता है फार्म पर। अच्छा। जैसे वो बकरा आया और ज़्यादा गर्मी दिखा रहा है तो उसको मैं केज में रख देता हूँ कुछ दिनों के लिए। जैसे कि मेरी ये जगह समझो मेरे पर्सनल बकरे इसके अंदर, अभी 3 से 4 बकरे मेरे पर्सनल हो गए, तो ये बेच दूंगा, वो बकरे यहाँ पर शिफ्ट कर दूंगा। अभी जैसे कि यहाँ से मेरे 5 बकरे गए, तो मैंने इसके अंदर अभी 3 से 4 बकरे छोड़ा, इंशाल्लाह और बकरे आएंगे तो और बकरे छोड़ूंगा इसके अंदर। तो ये बकरे सब सेटल है मेरे, तो इनको इसमें छोड़ दिया हूँ। तो अभी आपके पास स्पेस भी काफ़ी अच्छी है, मतलब और बकरे आप पलाई पे ले सकते हो अभी? हाँ इंशाल्लाह मैं बकरे आएंगे पलाई पे तो रिज़ल्ट भी इंशाल्लाह अच्छा ही देंगे। और आपके पर्सनल भी जानवर आने वाले हैं ना, आपने जैसे बताया मेंढे वगैरह? हाँ इंशाल्लाह 2 मेंढे आने वाले, 2 पंजाबी आने वाले, फॉर सेल के लिए रहेंगे या? और इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा हंसा दिखाऊंगा फैसल भाई आपको, और नायाब चीज़ दिखाऊंगा इंशाल्लाह। लेंथ में भी अच्छा है और इंशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है, और माशाल्लाह मेंढे तो बहुत लाजवाब है। फॉर सेल के लिए है भाई वो? नहीं, इंशाल्लाह बकरीद के लिए, क्योंकि इस बार गए साल तो माशाल्लाह अपने पास अच्छे नगीने थे, इस साल मेरे पास नहीं। गए टाइम पे हंसा भी था अपने पास बड़ा, और फारवा नाम था उसका, और माशाल्लाह वो भी अच्छी चौड़ाई में और अच्छे एग्रेशन में था। और मेरे पास एक कश्मीरी मेंढा था और एक विलायती था। विलायती मेंढा माशाल्लाह बहुत बड़ा था, और माशाल्लाह अपन देवनार में लेके गए तो देवनार में भी उसके टक्कर का कोई मेंढा नहीं था। बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग लाइव देखे थे सलीम भाई, वो विलायती मेंढे को काफ़ी हथियार भी बड़े थे उसके, और फ्रेम भी काफ़ी बड़ी थी। बाबा नाम था ना शायद उसका? हाँ, बाबा नाम था उसका। तो सलीम भाई, आपका केज अभी हम लोग कवर करेंगे नहीं? फैसल में हमारे केज है, 11 केज है, इसमें बड़ा बकरा आ सकता है इसके अंदर। और अभी तो समझो ये बकरे सब निकलने वाले यहाँ से, जो ज़्यादा एग्रेशन में रहेगा वो बकरा इधर आएगा, बाकी तो इंशाल्लाह जगह
ये और भी इंशाल्लाह फार्म बड़ा होने वाला है। थोड़ी जगह बढ़ा देंगे, अगर पलाई की बकरी आएगी तो थोड़ी जगह बढ़ जाएगी इसके अंदर। सलीम भाई, इनके फीडिंग का टाइम कितना है? मतलब रात जैसे आदमी आता है, अगर साफ़ सफाई कर लेता है, उसके बाद पानी पिला के तो फीडिंग चालू हो जाती है। मान के चलना, जैसे सुबह अनाज में चना, गेहूँ और लाल जीरा डालते हैं हम लोग, उसके बाद हरी पत्ती या तो तुअर का भूसा है, उसके बाद पत्ते आ जाते हैं, पत्ते बांध देते हैं, उसके बाद रात में चुनी डाल देते हैं इसमें भुट्टे में। जैसे कि चुनी रात भर लोग खाते रहते हैं। गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि सलीम भाई के पास सब केज अलग अलग हैं। यहाँ पर किसी भाई को पर्सनल अगर अपना बकरा रखाना तो केज में रख सकता है, पर वो एग्रेसिव होगा तो ही रखते हैं कि आप पर्सनल अगर कोई बोलता है तो भी रखते हो? मैं पर्सनल किसी की रिक्वेस्ट रहती है, क्या सलीम भाई केज चाहिए पर्सनल, तो इंशाल्लाह केज मिल जाएगी। जैसे कि कोटा बकरा रहता है, उसकी सिंग घूमी हुई रहती है, तो अच्छा। जहाँ तक पैसे रहता है कि सिंग टूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, तो केज में रख देते हैं, तो बकरा शांत हो जाता है। उसके बाद जैसे कि सेट हो जाता है पाँच में बकरा, तो फिर उसको बड़े इसमें छोड़ने का मकसद ये रहता है फैसल भाई, बकरा वापस स्टॉल फीडिंग पे अच्छा है। मतलब यहाँ पे इसको एक ट्रे मिल रही है तो उसका खाना उसको पता है उसको ही मिलने वाला है, उसमें से कोई खा नहीं सकता है। और यहाँ पर कशमकश का माहौल रहता है, 10-12 बकरे रहते हैं, तो उसमें कंपटीशन चलता है, तो उसके अंदर बकरा अच्छा फिट, मतलब कंपटीशन में ज़्यादा खा लेते वो लोग? ज़्यादा खा लेते हैं। अच्छा, ठीक है सलीम भाई, और बाकी की डिटेल हम लोग यहाँ बैठ कर लेते हैं। तो गाइस, आप लोग देख रहे हैं माशाल्लाह जानवर क्वालिटी में है सलीम भाई के पास, और ये सब सेल्फ फीडिंग पर है, खाकर बने हैं जानवर। तो सलीम भाई, अभी आप ये बताएं कि आपके पलाई के जो चार्जेस है वो किस तरह है? पलाई के चार्जेस अंडों का 3000 है और खस्सी का 2500 है। तो अंडू का आप इतना चार्ज क्यों कर रहे हो? 3000 रुपये, मतलब 500 रुपये ज़्यादा। अंडों के लिए ज़्यादा पैसे लगती है, फिर वो परेशान अलग से करता है, गंदा अलग होता है, अच्छा। इसका चार्जेस होता है। और अंडू बकरे के लिए प्रॉपर पत्ते चाहिए ही चाहिए, और पत्ते आपको पता है आज की तारीख में बॉम्बे में पत्ते मैनेज करना कितना मुश्किल है। हाँ, तो पता है मुश्किल ही है। मुंबई में बकरे पालना ही बहुत मुश्किल है, क्योंकि उसके एक्सपेंस बहुत बढ़ जाता है। आप देख सकते हो पीछे अभी भी पत्ते रखे और इनकी आज की मतलब पत्ते की डाइट हो चुकी है। अभी आप देख सकते हो कल के लिए पत्ता बचा हुआ है, कल का पत्ता है। माशाल्लाह इतना पत्ता ले आते 30 बकरों में उनका पेट भर जाता है। पत्ते तो समझो अनाज जो देते उसके हजमे के लिए, मतलब जो अनाज में खिला रहा हूँ इनको, एक्स्ट्रा खिला रहा हूँ, समझो एक बकरा कम से कम 1-1.25 किलो अनाज खा लेता है, तो हिसाब से उसको पत्ते भी चाहिए। हरी पत्ती तो देता ही हूँ मैं, और उसके साथ पत्ता देना मुझे ज़रूरी लगता है बकरों को, क्योंकि बकरों को प्रॉपर पत्ता चाहिए ही रहता है। उसकी वजह? डाइजेस्ट नहीं करेगा इतना अनाज बकरा, अगर 1 किलो 1.5 किलो अनाज खा रहा है मुझसे, तो फिर उसको हजम करने के लिए पत्ता तो चाहिए उसको, जुगाली करने के लिए। तो सलीम भाई, अगर आपके पास बकरा पलाई पे देते हैं और अगर बकरे को हादसे में जैसे कभी खुदा ना खास्ता खुद ही मर जाता है, तो उसका मतलब? जैसे लास्ट तक अगर बीमार हुआ बकरा अपने पास, तो लास्ट तक ट्रीटमेंट चलती है उसकी। अगर मुझे लगता है कि बकरा मतलब ज़्यादा ख़राब हो रहा है या बचने की पोजीशन में नहीं है, तो मैं सामने वाले कस्टमर को फ़ोन करके बता देता हूँ। तो दूसरा ऑप्शन ये भी रहता है, क्या समझो कस्टमर के पैसे लगे, उसमें 15,000 की उनकी खरीदी है बकरे की, और पलाई के कुछ मुझे पैसे दे चुके हो, मान के चलना 2 महीना 3 महीना पलाई के बाद, खुदा ना खास्ता 3 महीने बाद उनका बकरा समझो नहीं बचने की कंडीशन पे, तो मैं कसाई को देता हूँ, उनको पूछ के मतलब कसाई को दे देता हूँ। कम से कम उसमें 12 से 13,000 रुपये तो आता ही है कसाई को देने का, क्योंकि आपको ही पता है आज गोश्त बकरे का गोश्त का भाव चल रहा है 600 से 650 रुपये के, तो हम 500 रुपये के हिसाब से भी देते, तो भी कम से कम कस्टमर को आधे से ज़्यादा पैसा तो आ ही जाता है। और वैक्सीनेट टाइम टू टाइम करते हो आप यहाँ पर? इंशाल्लाह सब हो जाता है टाइम टू टाइम, बाल कटिंग और सब खुर कटिंग वगैरह सब? हो जाता है, सब हो जाता है। तो अब सलीम कोई भी बकरा उठा के देख लो जिसकी खुर नहीं बड़ी रहेगी, क्योंकि प्रॉपर ही खुर तो मैं खुद ही काटता हूँ, और बाल कटिंग वाला तो बुला लेंगे इंशाल्लाह, अभी गर्मी शुरू होगी प्रॉपर तो बाल कट जाएंगे। तो सलीम भाई, फार्म पे आप अकेले हो या कोई आदमी भी रखे हो? आदमी है,
वो साफ़ सफाई करता है, पानी पिला देता है बकरों को, और बाकी जो फीडिंग करनी है, जैसे कि मान लो अनाज डालना है तो मैं ही करता हूँ, क्योंकि आदमी के भरोसे वो अनाज डालना नहीं चाहिए। तो आप एनी टाइम अवेलेबल रहते ही हो फार्म पर, इतने बकरे हैं तो? नज़दीक ही है, और इंशाल्लाह आप कभी भी आओगे तो मुझे फ़ोन करोगे तो मैं यहाँ पर ही रहूँगा। तो मेरा घर भी नज़दीक ही है। जैसे कि मान लो सुबह के टाइम में प्रॉपर रहता हूँ यहाँ पर, सुबह 11 से 1 बजे तक का मैं फार्म पे ही रहता हूँ। उसके बाद शाम में 5 से लेकर 10 बजे तक, 11 बजे तक यहाँ पर ही रहता हूँ। सलीम भाई आप कब से कर रहे हैं शॉप? इंशाल्लाह भाई ये शौक कर रहा हूँ मैं कम से कम 12 साल हो गए। 12 सालों से? 12 साल हो गए। तो 12 साल में आपका कुछ तो एक ऐतिहासिक बकरा रहेगा या मेंढा रहेगा या कुछ तो रहेगा अल्लाह का शुक्र है फैसल भाई, हर साल अपने पास एक से एक नगीने निकलते हर साल। इस साल हर भी साल? इंशाल्लाह आएंगे, और इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगा। गए साल तो आपने देखे थे, मेरे पास फारवा था, फरवा था, मेंढा था आपका? बाबा था, संजू था। माशाल्लाह गए साल भी अच्छा कलेक्शन था। सबसे मेरा नामचीन बकरा, जैसे कि मैं मार्केट में मुझे लोग पहचानने लग गए, वो मेरा पांड्या बकरा था। पांड्या? जी भाई, वो पांड्या बकरा था। आज से मेरे ख्याल से वो 4 से 5 साल पहले की बात है। वो बकरा मेरे पास बहुत अच्छा तैयार हुआ था, और माशाल्लाह तर गुलाबी था, और माशाल्लाह बकरा बहुत प्यारा था। वो क्या वेट पे था सलीम भाई वो? 65 से 70 केजी पे था, पर चीज़ बहुत नायाब थी वो। अच्छा, क्वालिटी थी? क्वालिटी में पूरा गुलाबी था, सिंग मार्बल फुल, और खड़े शक्ति का बकरा था वो। मतलब मार्केट में आपको पहचानने उसकी वजह से ही लगे? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, वो बकरा बहुत नाम करके गया, अल्लाह का शुक्र है। उसके बाद अपने पास 2 हंसा भी थे, कोटा भी थे। गए साल भी एक विलायती था, फिर एक कश्मीरी मेंढा था, फिर एक हंसा था बड़ा। हर साल माशाल्लाह कोई ना कोई चीज़ अच्छी रहती है अपने पास। अभी तो इंशाल्लाह आएंगे, 2 मेंढे आने वाले, एक हंसा आने वाला है, और पंजाबी तो समझो सेल के हिसाब से आते ही रहते हैं। ठीक है सलीम भाई, आपका फार्म तो हमने कवर किया है, आपका खाने का तरीका भी देखा है डालने का। आप फीडिंग भी बहुत काफ़ी अच्छे दे रहे हो, चना, गेहूँ और जीरा आलू ना वगैरह, ये काफ़ी रिज़ल्ट दे रहा है। हमने जानवर को देखा है, सेल्फ फीडिंग में इतना अच्छा वेट गेन किया है लोगों ने, तो भराई तो करने की ज़रूरत ही नहीं है, और लोग खुद ही देखकर बोलेंगे कि भराई के बकरे हैं। मैं आपकी बात काट रहा हूँ यहाँ पर। भराई का मतलब ये कि बकरा नहीं खा रहा है, अगर नहीं तैयार हो रहा है तो उसको मेडिसिन दो, या तो लिवर टॉनिक दो, या तो कैल्शियम दो। बकरा क्यों नहीं खा रहा है वो भी पता चलना चाहिए। अगर बकरा नहीं खा रहा है, सीधा तुम भराई पे लगा रहे हो तो गलत बात है उसको। आप कोई समझो आपको कुछ ज़्यादा चाहिए, जैसे कि आप सेल्फ फीडिंग पे, जैसे मैंने एक बकरा दिखाया आपको गुलाबी, वो 40 केजी पे आया था मेरे पास, अल्हम्दुलिल्लाह अभी 90 से 95 केजी होगा वो सेल्फ फीडिंग पे। और ये बकरे की मैं भराई करता था तो भी अभी मुश्किल से वो 100 या 105 केजी रहता था। अच्छा। भराई में बकरा मर भी सकता है, अच्छा, क्योंकि फोर्स फीडिंग हो रही है। बकरे की कैपेसिटी के अपन ज़्यादा दे रहे हो उसको। समझो अच्छा। कि मेरी कैपेसिटी आज समझो आधे किलो की है, और मुझे तुम 1 किलो खिला रहे हो ज़बरदस्ती, मतलब सिर्फ फर्स्ट फीडिंग में, तो मेरी खाने की जो हजमाट है वो कम हो जाएगी उसमें। अच्छा। और मेरी जान भी जा सकती है, क्योंकि मुझे सांस लेने में तकलीफ हो जाएगी उससे। अच्छा, तो जानवर को मतलब ज़्यादा फोर्स फीडिंग करने से मर सांस सकता रुक सकती है और उससे जान जा सकती है, तो फोर्स फीडिंग नहीं करना चाहिए जहाँ तक है। मेरे हिसाब से तो नहीं करना चाहिए। और अभी समझो नॉर्मल फीडिंग से बकरा 110 या 100 केजी तक ही जा सकता है। या तो आप दूध चालू करो, कैल्शियम दो प्रॉपर्ली, तो 120, ज़्यादा बड़ी फ्रेम का बकरा रहा तो 130 किलो तक जा सकता है। उसके ऊपर तो नहीं जा सकता। इसलिए ज़्यादा करके जैसे ज़्यादा आदमी को वेट गेन कराना है बकरे का, तो वो लोग फोर्स फीडिंग करा रहे हैं। तो सलीम भाई अगर अभी आपको दे कोई कि मुझे भराई कराना है तो आप करोगे? नहीं, मैं भराई नहीं करूँगा। मना कर दोगे आप? जी भाई, मना कर दूँगा। पर हालांकि मैंने छोड़ दिया भराई करना। एक टाइम था जब मैं भी भराई करता था, और आज से 4 से 5 साल हो गए मैंने भराई करना बंद कर दिया। पर अभी भी काफ़ी जगह पे भराई चालू है ना सलीम भाई? भराई चालू है, उनको सही लगता है, वो लोग करते, उतना टाइम दे पाते बकरों को। अभी एक बकरे को अगर मेरे पास अभी 30 से 35 जानवर है, मान लो मेरे पास 30 जानवर रहेंगे अभी,
30 से 35 जानवर मेरे फार्म पर है अभी। और फिर मैं एक बकरे को लेके कम से कम उसके पीछे 2 से ढाई घंटा गलाता हूँ, तो मेरा टाइम वो वेस्ट है एक बकरे के पीछे। अच्छा। 2 से ढाई घंटे में मैं सब बकरे की फीडिंग कर दूँगा, क्योंकि मेरी स्टॉल फीडिंग है प्रॉपर ही मैंने सब बना के रखा हो। इसमें से मुझे डालना रहता है, उसमें साफ़ सफाई तो आगे लड़का करके चले जाएगा, पानी भी पिला देता है, सिर्फ मुझे डालना रहता है। अगर मैं वही टाइम उसमें गलाता हूँ तो मेरा मतलब 30 बकरे पे मैं जो मेहनत कर सकता हूँ एक ही बकरे पे जा रही है मेरे, तो मैं 30 बनाना पसंद करूँगा, एक बकरा बनाना पसंद नहीं करूँगा उसमें। ठीक है सलीम भाई, आपसे मिलकर अच्छा लगा और इंशाल्लाह आप बुलाएंगे तो हम अगली बार भी आएंगे आपके फार्म विज़िट करने के लिए। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।